السلام علیکم. ایک ایسا ریلوے اسٹیشن جو پرسکون ہو، پھلوں اور پھولوں کے پودوں سے بھرا ہوا ہو اور ہر تھوڑی دیر میں ایک ٹرین شور مچاتی ہوئی گزر جائے، تو اس سے بہتر ایک ریل فین کے لیے کیا ہو سکتا ہے؟ مین لائن ون کا ایک ایسا ہی ریلوے اسٹیشن ہے کھاریاں کینٹ، جو کہ ڈسٹرکٹ گجرات میں واقع ہے. میں بہت دنوں سے اس اسٹیشن کو ایکسپلور کرنے کا سوچتا تھا، کیونکہ آج سے پہلے تو اس اسٹیشن کو ہمیشہ گزرتی ٹرین سے ہی دیکھا تھا اور اس کی خوبصورتی نے مجھے بہت متاثر بھی کیا تھا. چنانچہ ایک سہانے دن یہاں جا کر ریل فیننگ کا ارادہ کر ہی لیا. تو چلیں اس سفر کو شروع کرتے ہیں. 25 مارچ 2022 کو میں لاہور سے صبح ہی صبح اپنی موٹر سائیکل پر نکلا. اس وقت صبح کے 6 بھی نہیں بجے تھے. اتنی صبح نکلنے کا مقصد یہی تھا کہ اسکول اور آفس جانے والوں کے رش سے پہلے پہلے میں لاہور کی حدود سے نکل جاؤں، تاکہ ٹریفک میں نہ پھنسنا پڑے. لاہور کی خالی سڑکوں کو ناپتے ہوئے اپنے سفر کو جاری رکھا. آج کے اس سفر پر میں اکیلا ہی نکل پڑا تھا، کیونکہ میرے ریل فیننگ پارٹنر بلال کو کچھ مصروفیات تھیں. تقریباً 6:20 پر میں داتا صاحب کے نزدیک پہنچ گیا. داتا صاحب پر آپ دن کے کسی بھی وقت آئیں، آپ کو یہ جگہ پر رونق ہی ملے گی. داتا صاحب سلام کرنے کے بعد دریائے راوی کے برج پر پہنچ گیا اور بالآخر لاہور کی حدود کو رش کے وقت سے پہلے ہی کراس کر لیا. کالا شاہ کاکو کراس کرنے کے بعد تیزی سے سفر جاری رکھا اور جی ٹی روڈ پر سفر طے کرتے ہوئے تقریباً 9:15 لالا موسا جنکشن ریلوے اسٹیشن کے باہر پہنچ گیا، جہاں ایک ریل فین دوست 46 ڈاؤن پاکستان ایکسپریس پر جہلم سے یہاں پہنچا تھا. تو چلیں اس سے ملتے ہیں. لالا موسا جنکشن ریلوے اسٹیشن پہنچ گیا ہوں اور یہاں پر میرا ریل فین دوست حسنین جہلم سے 46 ڈاؤن پاکستان ایکسپریس پر آیا ہے، تو چلیں اس سے ملتے ہیں. السلام علیکم. اللہ کا شکر، بڑے دنوں بعد آج آپ کو ریل پیننگ پہ دیکھا. آج مل گئے. پھر کیا ارادہ ہے کھاریاں کا؟ کھاریاں کینٹ انشاءاللہ ہائی سپیڈ ٹرین. چلیں چلتے ہیں. حسنین کو پک کرنے کے بعد لالا موسا سے کھاریاں کینٹ کی طرف سفر شروع کیا. لالا موسا جنکشن کے بعد اگلا اسٹیشن آتا ہے چک پرانا، جس کو میں کچھ مہینے پہلے کور کر چکا تھا، اور اس سے اگلا ہی اسٹیشن ہے کھاریاں کینٹ. یہاں پہنچنے میں وقت نہیں لگا اور جی ٹی روڈ سے اترنے کے بعد ایک چھوٹی سی رابطہ سڑک کے ذریعے ہم کھاریاں کینٹ اسٹیشن تقریباً 9:05 پر پہنچ گئے. کھاریاں کینٹونمنٹ ریلوے اسٹیشن ایک پرسکون جگہ پر واقع ہے. جی ٹی روڈ سے کافی اندر کی طرف ہونے کی وجہ سے یہاں ٹریفک کا شور بالکل بھی نہیں ہے، اور اس کے علاوہ آبادی بھی تھوڑا فاصلے پر واقع ہے، اس لیے یہاں کا ماحول بہت ہی پرسکون ہے. ریلوے ایڈمنسٹریٹو ڈویژنز کے مطابق یہ راولپنڈی ڈویژن میں شمار ہوتا ہے، اور صوبائی ایڈمنسٹریشن کے تحت یہ گجرات ڈسٹرکٹ میں واقع ہے. یہ ریلوے اسٹیشن قریب ہی واقع کھاریاں فوجی چھاؤنی کے لیے بنایا گیا تھا. آج کل یہاں صرف ایک ہی ریل گاڑی 13 اپ اور 14 ڈاؤن عوام ایکسپریس کا اسٹاپ ہے. کھاریاں کینٹ ریلوے اسٹیشن مین لائن 1 پر تقریباً 1361 کلومیٹر مارکر پر واقع ہے. یہاں کی بلڈنگ ایک خوبصورت ونٹیج فیل دیتی ہے. اسٹیشن ماسٹر صاحب کا کمرہ اور باقی دفاتر کے باہر بھی خوشنما پودے موجود ہیں. کھاریاں کینٹ ریلوے اسٹیشن کا پلیٹ فارم ہرا بھرا اور مختلف پھولوں اور پھلوں کے پودوں اور درختوں سے بھرا ہوا ہے. خاص طور پر گلاب کے سرخ پھولوں نے تو دل خوش کر دیا. یہ ایک ایسی جگہ ہے جہاں کوئی بھی ریل فین گھنٹوں بیٹھ کر اپنے شوق کی تکمیل کر سکتا ہے. پلیٹ فارم کے ساتھ ہی کھیت کھلیان بھی موجود ہیں. ایک طرف لوسن کا کھیت موجود ہے جس کی ہریالی نے دل خوش کر دیا، تو دوسری طرف گندم کا کھیت بھی موجود ہے. اسی اسٹیشن کے پلیٹ فارم پر ایک میٹھی اور ذائقے دار ٹریٹ بھی ملی جب ہم نے ایک جنگلی توت کا درخت دیکھا
जो कि फलों से लदा हुआ था। खारियां कैंट पर रेल फैनिंग करते हुए एक बहुत ही ज़बरदस्त ट्रीट देखने को मिली है, और हमें एक तूत का दरख्त मिला है, काले जो तूत होते हैं छोटे, मज़ेदार मीठा फल है एक, तो उसे तोड़ के खाते हैं। क्या ख्याल है हसनैन भाई? वैसे भी बाहर का मौसम है, मीठा मीठा फल होगा। चले इसी शाख पर लगे हैं, बड़े मीठे तोड़ो जी। यार दरख्त से तोड़ के खाने का मजा ही अलग है, काफी बेस्ट मीठा। स्टार्टर सिग्नल के पास देखें तो एक अबैंडन्ड माल गोदाम और उसकी साइडिंग लाइन भी मौजूद है। इस अबैंडन्ड बिल्डिंग को अब परिंदों ने अपना मस्कन बनाया हुआ है। खारियां कैंट रेलवे स्टेशन के बहुत यंग और एनर्जेटिक असिस्टेंट स्टेशन मास्टर साहब से भी मुलाकात हुई, जिन्होंने पहले तो हमें एक जबरदस्त सी चाय पिलाई और फिर कुछ बातचीत भी की। खारियां कैंट रेलवे स्टेशन के असिस्टेंट स्टेशन मास्टर साहब के ऑफिस में मैं मौजूद हूं, उनसे मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। सर क्या नाम है आपका? जी मेरा नाम है मोहम्मद उस्मान अरशद। सर इधर कब से आप ड्यूटी कर रहे हैं खारियां कैंट पर? मुझे ऑलमोस्ट एक वीक हुआ है मैं मतलब यहाँ पर ड्यूटी कर रहा हूँ। इससे पहले मैं लालामुसा में ड्यूटी करता रहा हूँ। यहाँ पे जो एक्चुअली जो स्टेशन मास्टर साहब हैं वो कुछ दिन के लिए लीव पे गए हैं, तो उनकी जगह पे ड्यूटी मैं कर रहा हूँ यहाँ पे। अच्छा, तो स्टेशन तो ये बहुत प्यारा है माशाल्लाह से, पौधे दरख्त और ख़ास तौर पे शहतूत के जो फल मैंने देखे हैं मुझे तो बहुत पसंद आए। तो क्या आपका दिल करता है कि इस जगह पर आपकी परमानेंट ड्यूटी हो जाए? हाँ जी, जैसा कि आपने भी मतलब एक्सपीरियंस किया कि एनवायरनमेंट बहुत पीसफुल है, माहौल अच्छा है, स्टाफ भी अच्छा है, दिल तो करता है यहाँ पे हो जाए, लेकिन जैसा कि आपको बताया कि मैं यहाँ पे टेम्परेरी ड्यूटी कर रहा हूँ, लेकिन इंशाल्लाह होपफुली इन फ्यूचर में भी पोस्टिंग यहाँ पे हो जाए। बहुत अच्छा स्टेशन है, बिल्डिंग बहुत अच्छी है। अच्छा, इस स्टेशन के बारे में थोड़ा सा बताएं, एक तो ये खारियां कैंटोनमेंट से क्या मुराद है, और जो इधर का यार्ड वगैरह है उसमें कितनी लाइन्स हैं? बेसिकली स्टेशन को आर्मी पर्पस के लिए बनाया गया था, मतलब खारियां सिटी भी स्टेशन है जो कि तकरीबन ऑलमोस्ट यहाँ से 4 मिनट का रनिंग टाइम है। इसको आर्मी के लिए बिल्ड किया गया था, और यहाँ पे 3 लूप लाइन है और 1 मेन लाइन है, जो लूप नंबर 1 है, सेकेंड से लूप मेन नंबर मेन लाइन 2 है, उसके बाद 2 लूप्स हैं आपने मतलब देखी होंगी। जो मेन लाइन है वो सेंटर में बिल्कुल, और स्टेशन कहले के वर्किंग के लिहाज से बहुत अच्छा है। यहाँ पे रेलवे में कहते हैं जी साइमल्टेनियस रिसेप्शन, वो यहाँ पे इजीली हो सकती है, बहुत अच्छी वर्किंग है स्टेशन के। चलें सर, बहुत बहुत शुक्रिया, आपसे बात करके बहुत खुशी हुई, और आपका स्टेशन देख के भी, तो थैंक यू सो मच। जी वेलकम जी, माई प्लेयर। ये तो हो गया इस स्टेशन का छोटा सा तारुफ, जिसकी खूबसूरती ने मुझे तो बहुत इम्प्रेस किया। अब चलते हैं उस दिन के ट्रेन एक्शंस की तरफ। खारियां कैंट रेलवे स्टेशन पहुंचने के फौरन बाद ही पहला जो एक्शन देखने को मिल रहा है वो 102 डाउन सुबक रफ्तार एक्सप्रेस का है, और इसकी लीड पर है ZCU 20-6414। खारियां छावनी के पुरसकून रेलवे स्टेशन पर दूसरा एक्शन 11 अप हज़ारा एक्सप्रेस का है, और इसकी लीड पर है PHA 20-8315। थोड़ी स्लो स्पीड में ये पास होगी क्योंकि पिछले ही रेलवे स्टेशन चक पिराना पर इसका क्रॉस हुआ था 102 डाउन, जो थोड़ी देर पहले ही गुजरी थी।
खारियां कैंट पर जो तीसरा ट्रेन एक्शन देखने को मिल रहा है वो 47 अब रहमान बाबा एक्सप्रेस का है और इसकी लीड पर है आज HBU 20 8049 लोकोमोटिव। खारियां कैंट पर अब जो एक्शन है वो 101 अब सबक रफ्तार एक्सप्रेस का है और इसकी लीड पर आज GU 24558 लोकोमोटिव है। खारियां कैंट रेलवे स्टेशन पर सिर्फ एक ही रेलगाड़ी का स्टॉप है और वो है 13 अप और 14 डाउन अवाम एक्सप्रेस। इस वक्त 13 अप अवाम एक्सप्रेस इधर पहुंच रही है और उसकी लीड पर आज PHA 28309 लोकोमोटिव है और अप की लूप लाइन पर इसको डाइवर्ट कर दिया गया है। कुछ ही देर में ये रुकेगी और छोटा सा स्टॉप करने के बाद आगे रवाना होगी। कुछ सवारियां हैं जो इधर उतर भी रही हैं और सवार भी हो रही हैं। एट थ्री जीरो नाइन के साथ 13 अप अवाम एक्सप्रेस यहाँ पर थोड़ी देर रुकेगी क्योंकि 8 डाउन तेज़गाम के साथ यहीं पे क्रॉस अरेंज हो चुका है और कुछ ही देर में 8 डाउन तेज़गाम थ्रू पास करेगी इधर से और फिर 13 अप को रवानगी का परवाना मिलेगा। फाइनली 8 डाउन तेज़गाम भी पहुँच गई है और इसकी लीड पर आज ZCU 20 6418 लोकोमोटिव है। कुछ ही देर में यहाँ से थ्रू पास करेगी 13 अप अवाम एक्सप्रेस के बराबर से। अब कुछ ही देर में डाउन सिग्नल मिलेगा 13 अप अवाम एक्सप्रेस को और फिर PHA 20 के स्वीट से विसल के साथ ये आगे रवाना होगी।
13 आप अवाम एक्सप्रेस रवाना होते हुए और हिटाची लोकोमोटिव की ज़बरदस्त चगिंग साउंड्स आप सुन सकेंगे। थर्टीन अप अवाम एक्सप्रेस बल्क खाती हुई लूप लाइन से मेन लाइन पे चढ़ गई और हार्ड स्मोकिंग करते हुए PHA 20 लोकोमोटिव। काश के मैं थोड़ा सा आगे होता, इसको कैप्चर करता। ज़बरदस्त एक्शन। खारियां कैंट रेलवे स्टेशन पर जबरदस्त रेल एक्शंस देखने के बाद अब हम जेलम शहर की तरफ चल दिए और जल्द ही जेलम ओल्ड रिवर ब्रिज पर पहुंच गए, जहां से दरियाए जेलम का खूबसूरत नज़ारा भी देखा। इस ब्रिज से रोड और रेल ट्रैफिक दोनों साथ गुजरती हैं, लेकिन अफसोस के उस वक्त कोई रेलगाड़ी इस ब्रिज से पास ना हुई। आज के रेल फैनिंग सेशन का अख्ताम लंच पर हुआ, जब जेलम के GTS चौक के मशहूर और मज़ेदार खान चप्पल कबाब खाए जो बेहद लजीज थे। यूं आज के इस ज़बरदस्त सफ़र का अख्ताम हुआ। खारियां कैंट रेलवे स्टेशन की खूबसूरती मुझे बहुत अरसे तक याद रहेगी। मेरी अगली ख्वाहिश है कि इस स्टेशन पर बारिश के दिनों में जाकर रेल फैनिंग करूं, जिसकी मंजरकशी काफ़ी वक्त से मैं अपने जहन में कर रहा हूँ। उम्मीद है आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। इंशाल्लाह बहुत जल्द किसी नई जगह रेल फैनिंग के साथ हाजिर होऊंगा। खुदा हाफिज़।